हेलो वेलकम बैक अवर चैनल कर्नूल एसी फ्रिज वॉशिंग मशीन सर्विसेज में एलजी वॉशिंग मशीन फ्रंट लोड अगर आई एरर कोड आ रहा तो वाटर प्रॉब्लम होता, नहीं तो पाइप प्रॉब्लम होता। टैप से पाइप आता उसका प्रॉब्लम होता, नहीं तो वाल प्रॉब्लम होता। ये जो वाल है देखो, इसका प्रॉब्लम होता। और ये भी नहीं तो प्रेशर सेंसर प्रॉब्लम होता। अरे प्रेशर सेंसर है।